अगर आपको या आपके घर में किसी को खांसी है तो ये वीडियो आपके लिए है। आप देख रहे हैं डेली लाइफ विद नवाज। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप इन दो घरेलू चीज़ों से कैसे पुरानी से पुरानी खांसी से जान छुड़वा सकते हैं। इसके लिए आपको एक गुठली अदरक का एक कावा तैयार करना है। इस कावे में आपने 1 चम्मच हनी का डाल के इसको सुबह शाम पीना है। इंशाल्लाह 2 से 3 दिन के अंदर अंदर आपकी पुरानी से पुरानी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को फॉलो